बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है ठीक है उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे और अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ तो आज मैं लेके आई हूँ औरेंज केक तो जिसके लिए मैंने ये तीन अंडे लिए लिए और हाफ़ कप ऑयल का ले लिया है हाफ कप ऑरेंज जूस का ले लिया और एक कप मैंने शुगर ले लिए और दो कप मैंने मैदे के ले लिए तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें साथ ही बेल के बटन को प्रेस कर दें कि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे और ये लिया है मैंने बहुत सुंदर खाने रही इसमें डालते हैं अंडे सुन्दर होने रही थेक लेंगे तो ये मैं चीनी डाल दूँगी चीनी मैंने पीस ली है चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेना है अब डाल दूँगी ऑयल बसिमर हम रही ये डालूँगी औरज जूस बसिरा और अब डालेंगे मैदा मैदे को हम छाड़ के डालेंगे बसिल्रम रही डालेंगे बेकिंग पाउडर वन टी स्पून और हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा छान लेंगे तो अब डाल देंगे छिड़के ये ऊपर से औरेंज के ऊपर ऊपर से उतारें ये वाइट वाला हिस्सा नहीं लेना ऊपर वाला हिस्सा उतार के तो उसको मैंने डाल दिया है मिक्स कर लेंगे हम तो थोड़ा सा कलर ले लेंगे रिबन की तरह गिर गया ये बिल्कुल परफेक्ट है तो ये मैंने मोड़ ले लिया है मोड़ को मैंने ऑयल लगा के और पेपर लगा दिया है बटर पेपर तो फिर मैंने ऑयल लगा दिया है ये मैंने तैयार करके पहले ही रखा हुआ था तो ये हम बटर डाल देंगे बिसम ये थोड़ा सा टाइप टाइप कर लेंगे जो इसके हवा बबल है वो निकल जाए तब कर लेंगे बेक तो तीस से चाली मिनट इसको बेक कर लेंगे तो मैं पतीले में करूँगी आपके पास ओवन हो तो ओवन में कर ले तो हम ले लेंगे ये हाफ कप ऑरेंज और जूस और ये ले लेंगे चीनी और चार टेबल स्पून मैंने चीनी के डाल दिए पैंतालीस मिनट हो चुके थे तो अब देखते हैं बिल्कुल तो साफ है आ रही और तो ये जो हमने सिरप बना के रखा था औरज जूस में तो ये लगा देंगे ऊपर माशाल्लाह से जबरदस्त ये बन के तैयार हो गया तो अब ये देखें माशाल्लाह से जबरदस्त ये फूला हुआ है ये मैंने काट लिया है तो हम दिखाती हूँ देखें माशाल्लाह से जबरदस्त ये भूला हुआ है तो वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो अपना अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिएगा मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा बेटे फिर बनी वीडियो के साथ अल्लाह हाफिज़